कीमो सारे जी, वेलकम बैक। कैसे हो आप सभी? वेलकम बैक टू चैनल अमन एक्सपो। तो आई जस्ट गॉट अनलोडेड इन लॉस एंजलिस, यू कैन सी हियर एंड सो अभी मैं जा रहा हूँ बेकर्सफील्ड पिकिंग माई अनदर लोड। वो लोड जो है बेकर्सफील्ड से जाएगा ओहायो। तो मैं आपको अपडेट देता रहूँगा, तो चैनल पे बने रहिए। See you on the road, sir. Bye. अरे ये क्या हो गया भाई, ये क्या हो गया? शायद किसी चीज़ में आग लग गई है। तभी ट्रैफिक इतना स्लो हो गया है। क्या हो सकता है भाई? चलो विश करते हैं किसी को कोई चोट ना आई हो। मुझे लगता है शायद ट्रक है, ट्रक ट्रेलर है। ट्रक है या इट इज़ अ ट्रक ट्रेलर मैन। ट्रेलर में आग लग गई है। अब आप देख सकते हैं ट्रेलर में आग लग गई है। शायद इसमें कोई हैजमट प्रोडक्ट होगा जो जिसमें आग जल्दी लगती है। चलो गॉड ब्लेस द गाय, विश करता हूँ अच्छा हो। चलो ठीक है, चलते हैं दोस्तों। दुआ करना हमारे लिए, हमारा सफ़र अच्छा रहे। थैंक यू गाइस। हाँ जी दोस्तों, तो लोड पिक हो चुका है ऑनियंस का। ये खेत हैं कैलिफोर्निया के, अगर आपको दिख रहे हो।
साइड में शायद टमाटोस लगे हुए हैं, टमाटोस। सो लोड इज़ बेक्ड। अभी हम रेडी है जाने के लिए और हम जा रहे हैं रवेना सिटी, ओहायो स्टेट, यूएसए। अगर आपको साइड में ये ट्रीज दिख रहे हो, इसे हमारे हरियाणा स्टेट में बोलते हैं सफ़ेदा। जब भी मैं ऐसे ट्रीज़ काफ़ी दिखते हैं कैलिफोर्निया में, जब भी ऐसे ट्रीज़ मुझे दिखते हैं तो मुझे अपने गांव की याद आ जाती है। आई फील लाइक आई एम इन माई स्टेट हरियाणा मैन। तो कितने अच्छे लग रहे हैं देखिए पर। अब गर्मी अभी यहाँ पर काफ़ी गर्मी हो रही है। 100 डिग्री टेम्परेचर हो रहा है यहाँ पर, पता नहीं सेल्सियस है या फ़ारेनहाइट है, लेकिन काफ़ी गर्मी है, बहुत ज़्यादा गर्मी है यहाँ पर। बारिश का कोई नामो निशान नहीं है। हाँ ये तो अभी चलते हैं दोस्तों, मिलते हैं रास्ते में फिर, ठीक है? आपको अपडेट करता रहूँगा। बाय फॉर नाउ, लव यू ऑल। हाँ जी, वेलकम बैक गाइस, वेलकम बैक टू अमन एक्सपो। और सारा दा दिलों धन्यवाद। तो yesterday I already picked the load from 5 Point कैलिफोर्निया बीच का। मैंने कोई भी शूट नहीं किया, कहाँ से मैं आया उसके लिए सॉरी। तो अभी मैं पहुँच गया न्यू मैक्सिको में। ये न्यू मैक्सिको का रेस्ट एरिया है। यहाँ पर सीनरी देखो कितनी ब्यूटीफुल है। आपको मैंने अभी जूम कर दिया, वो वहाँ पे रेस्ट एरिया है और वो ब्लैक वाला मेरा ट्रक है। यहाँ की जो जीडीपी है बहुत ही ज़्यादा नीचे है। तो ये जो न्यू मैक्सिको की हिस्ट्री है, यहाँ पर इंडियंस लोग रहते थे। इंडियन जैसे कि अपने कबीले वाले, या आई डोंट नो क्या बोलते हैं उनको इंडिया में, इंडियंस बोलते हैं यहाँ पर। तो ये इंडियंस की धरती है न्यू मैक्सिको। सब कुछ बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है यहाँ पर, बहुत ही ज़्यादा सुंदर है। और आई एम सॉरी अगर
हवा की आवाज़ फिर से आ रही हो। मेरे पास अभी माइक नहीं है, मैं अभी तक घर नहीं गया हूँ जिस दिन का मैं ब्लॉग बना लेता हूँ। सॉरी अबाउट दैट। जगह काफ़ी ही खूबसूरत है दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है। और मैंने अभी बात करनी शुरू की है, अभी मैं और बात किया करूँगा। लोग देख रहे हैं मैंने कैमरा पकड़ा हुआ है। दिस लुक वियर्ड। वो अगेन हाईवे 40 है, दैट इज़ हाईवे 40। और ये मेरा ट्रक है ब्लैक वाला। और वो रेंज रोवर है ट्रक में, अगर आपको दिख रही हो रेंज रोवर की, रेंज रोवर क्यू है शायद या। सो दोस्तों आज के लिए इतना ही बस। अभी जैसे ही मैं पहुंचूंगा जहाँ पर मैं सोऊंगा वहाँ का आपको बता दूँगा। वेयर आई एम राइट नाउ, आई विल गिव द अपडेट द प्लेस वेयर आई एम। तो ठीक है फिर, सी यू इन अनदर अपडेट, बाय।
So guys, this is the time to end the vlog. रात के 8 बज चुके हैं। मुझे अभी 6 to 7 आवर्स और ड्राइव करनी है। ये वाला व्लॉग आप देखेंगे आफ्टर 2 days. If you wanna know my live locations, you can follow me on Facebook and my Instagram ID. तो मौसम बहुत ख़राब हुआ है, if you guys can see. और अभी मुझे 6 to 7 आवर्स और ड्राइव करनी है. So wish me good luck guys. This is my truck. I'm using the lights to get a clear view. So this is time to end the vlogs. So keep watching my vlogs. If you like my vlogs, please subscribe my channel and like my video, and follow me on Instagram and Facebook please. And if you like my video, please share my videos to your friends, and stay tuned guys. And हाँ जी, गुड मॉर्निंग गाइस, वेलकम बैक टू यूट्यूब चैनल अमन एक्सपर्ट. तो मैं पहुंच गया ओक्लाहोमा सिटी. मैं रात को यहाँ पर 3 बजे पहुंचा था. 5 AM 5 बजे. अभी 8 बज गए. मैं 3 घंटे गया हूँ. तो मुझे जाना है रवीना ओहायो. आई थिंक 5-6 घंटे तकरीबन रात के 2-3 बजे तक अभी और चलाना है. तो गाड़ी सॉइल में कोई व्लॉग नहीं पा सका क्योंकि ये जो ट्रिप है काफ़ी टाइट है. तो अभी व्लॉग 2-3 दिन नहीं आएंगे. आई एम सॉरी. तो तुम्हारा भाई ठीक ठाक पहुँच गया है. अभी चलते हैं. रास्ते में दुआ देना भाई. ओके, चैनल पे बने रहिए. कोई बात होगी तो बताना ज़रूर. ओके, फिर रास्ते में मिलते हैं. बाय बाय फॉर नाउ. हे गाइस, व्हाट्स अप, वेलकम बैक टू अमन एक्सपर्ट. तो राइट नाउ आई एम इन ओहायो सिटी, और सिटी का नाम है रवीना. तो यहाँ पर मैं अनलोड करने के लिए आया था सुबह. तो एक प्रॉब्लम हो गई है. आई सपोज टू डिलीवर टुडे बट माय अपॉइंटमेंट इज़ टुमारो. सेम थिंग, द सेम शिट हैपेंड लास्ट टाइम. लेकिन इस चीज़ का एक फ़ायदा हुआ है, मुझे टाइम मिल गया व्लॉग अपलोड करने का. तो यू कैन सी माय 2 व्लॉग्स टुनाइट. जो वो व्लॉग्स होंगे वो व्लॉग्स हैं 3-4 दिन पहला के. अभी के नहीं है वो. लाइव अपडेट नहीं हो सकते क्योंकि एडिटिंग में टाइम लगता है. सो वो व्लॉग आई थिंक हैं 25 और 26 जुलाई के. तो व्लॉग प्लीज़ देखना. अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना. तो ये सिटी है रवीना इन ओहायो स्टेट है. रवीना सिटी है. यू गाइस कैन सी दैट इज ब्यूटीफुल. So beautiful. वो सामने चर्च है और ये फैक्ट्री है जहाँ पर मैं अनलोड कर रहा हूँ. देख रहे हो ट्रक लग रहे हैं अनलोडिंग के लिए. एंड this is my baby here, my truck.
तो दोस्तों मैं फ्राइडे को घर पहुंच जाऊंगा, दिस फ्राइडे को, अपकमिंग फ्राइडे। सो मेरा प्लान है कहीं की राइड करने का, या तो मैं जाऊंगा विशामती अगर आपने सुना होगा, कैलिफोर्निया के अंदर है, माउंटेन्स है, इट्स अ नेशनल पार्क, या फिर मैं जाऊंगा लॉस वेगस में थोड़ा जाना नहीं चाह रहा क्योंकि अभी वहाँ पर बहुत ज़्यादा गर्मी है, और मोस्टली लॉस वेगस में आपको चलना ज़्यादा पड़ता है आपको। तो आई एम नॉट श्योर, माई फर्स्ट ट्राई इज गोइंग टू विशामती पार्क, इट इज़ अ नेशनल पार्क। देखते हैं फिर कहाँ पे चलते हैं। तो चैनल पे बने रहिएगा, प्लीज़ सब्सक्राइब इट, शेयर इट, लाइक इट, और आप सबको तहे दिल से प्यार। थैंक यू।